क्यों ना मैं पत्ता गोभी का फ्राइड राइस बनाकर देखूं। पत्ता गोभी भी इस्तेमाल हो जाएगी और बच्चे भी चाव से खा लेंगे। अनीता पत्ता गोभी को धोकर बारीक काट लेती है। फ्राइड राइस में डालने के लिए 2 बड़ी साइज के आलू, हरी मिर्च और कुछ खड़े मसालों को सिलबट्टे पर पीसकर चूल्हे पर कढ़ाई चढ़ाकर गर्म होने पर कड़वा तेल डालकर काफी देर तक सब्जियों को अच्छी तरह से भूनकर पकाती है और भीगे हुए बासमती चावल को उबालकर उसमें मिलाती है। कुछ ही देर में चटपटा फ्राइड राइस